घोड़ा एक ऐसी खैर और बरकत वाली चीज़ है कि अल्लाह के रसूल की सही हदीस है, आपने फरमाया कि अल्लाह ने क़यामत तक के लिए घोड़ों की पेशानी पर खैर और बरकत को लिख दिया है। यानी क़यामत तक घोड़ों की पेशानी पे भलाइयाँ, खैर, अच्छाइयाँ और बरकतें अल्लाह ने रख दी हैं। और अल्लाह ने इसकी कसम उठाई सूरह आदियात में कि कसम है तेज़ दौड़ते हुए घोड़ों की और उनकी नाल से निकलती हुई चिंगारियों की और गर्द गुबार उड़ाते हुए उन घोड़ों की। और अल्लाह ने इनकी वफ़ा की कसम खाई कि किस तरह ये अपने मालिक के लिए अपनी जान तक दे देते हैं। तो ये एक ऐसा बरकत वाला जानवर है जिसकी बड़ी फजीलतें और तारीफ़ें आई हैं हदीस पाक में। हुज़ूर अक्सर इसकी पेशानी पे हाथ फेरते